तो गाइस आज मैं अपनी बाइक लेके अपने दादाजी के घर पे उनसे मिलने जा रहा था एंड फिर थोड़ी देर के बाद जैसे मैं उनके घर पे पहुंचता हूँ तभी गाइस मुझे उनके घर के पास उनकी पुराने मॉडल की थार दिखाई देती है एंड यार इसकी हालत काफी खराब लग रही थी। अब गाइस इसको देख के मैंने सोचा क्यों ना मैं इसको अपने मैकेनिक शॉप के अंदर रिस्टोर कर लूं। तो फिर गाइस जैसे ही दादाजी से परमिशन लेने के बाद मैं इस कार को स्टार्ट करता हूँ तो इसके इंजन के अंदर से काफी आवाज आने लगती है, पर फिर भी मैं इसको किसी तरीके से स्टार्ट करके लेके जा रहा हूँ अपने मैकेनिक शॉप पे। बाकी दोस्तों तब तक आप लाइक कर देना। तो अब दोस्तों जैसे मैं अपने शॉप पे पहुंचा मैंने सारे बंदों को इस थार पे काम करने में लगा दिया। तो अब दोस्तों मुझे इस पुरानी थार को नई जनरेशन की थार में कन्वर्ट करने में पूरे 1 महीने लग जाते हैं। और दोस्तों फाइनल लुक देखने से पहले वीडियो को लाइक करके ये इमोजी जरूर से कमेंट कर देना। रैप की चूड़ार ले